नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। तो आज हम छोटे बच्चों के खांसी के ड्रॉप के बारे में आपको जानकारी देंगे, जो 1 दिन से लेकर के 5 माह के अंडर में जितने भी बच्चे हैं उन लोगों को खांसी के ड्रॉप जो बहुत अच्छा वर्क करता है। ये आप देख रहे हैं एस्कोरिल एलएस ड्रॉप, जो मैक्लूड्स कंपनी के द्वारा बनाया गया है। ये 15 ml के पैक में आती है। इसकी MRP की बात करें तो MRP इसका 55 रुपया है, जो आपको हर मेडिकल स्टोर पर आराम से मिल जाएगी। जो भी इसमें दवा दिखाएंगे ये सब ब्रांडेड कंपनी के द्वारा बनाया गया दवा है, जो हर मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से मिल जाएगी। आप इसको लेकर के यूज कर सकते हैं। इसके खाने की विधि मैंने लास्ट वीडियो में बताने की कोशिश की है, इसको आप ध्यान से पूरे हमारे वीडियो को देखिएगा, क्योंकि इनके खाने की जो विधि है इनके वजन और उम्र पे डिपेंड करता है। आपके बच्चों को कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो, सूखी खांसी हो या सर्दी खांसी हो, मौसम को लेकर के जो मौसम बदलता है उसके भी चलते छोटे बच्चों को खांसी हो जाती है। इन सभी समस्याओं में ये सब दवा दी जाती है। ये मैकबेरी ड्रॉप देख रहे हैं, ये मैक्लूड्स कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इसमें लीवोसल्बेटामोल और एम्ब्रोक्सोल वगैरह मिला हुआ है, जो आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। ये भी सभी दवाई ब्रांडेड कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इसकी भी MRP की बात करें तो 55 रुपये इसका भी MRP है। इसको आप लेकर के यूज कर सकते हैं। और ये दवाई खाने की विधि मैं बार बार बता रहा हूँ कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया है। कृपया हमारे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो से आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि ये सभी दवाई सूखी खांसी की एक बेहतरीन दवा है। ये जितने भी दवाई हैं, आप शहर में रहते हों या देहात में रहते हों, ये आपको हर मेडिकल स्टोर पर आराम से मिल जाएगी। अगर आप कितने भी बड़े हॉस्पिटल में जाते हैं, बड़े से बड़े डॉक्टर के पास जाते हैं, तो इस दवाओं का इतना ना बेस्ट रिस्पॉन्स है कि यही दवा आपको हर डॉक्टर आपको प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि ये छोटे बच्चों की खांसी में रामबाण काम करती है। तो कृपया इन दवा को एक बार यूज़ करके ज़रूर देखें। ऐसा होता है कि छोटे बच्चे या कोई भी इंसान हो, जब ज़्यादा से ज़्यादा खांसी से परेशान रहता है, तो एक खांसी सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है रात के समय में, क्योंकि सोते वक्त सबसे ज़्यादा खांसी होती है। इससे सबसे ज़्यादा बच्चे प्रभावित होते हैं। और ठंडों के मौसम को देखते हुए ये बच्चों में बहुत ही बेस्ट इन सभी दवाओं का रिजल्ट रहा है। तो एक बार इसका यूज़ करके ज़रूर देखें। ये आप देख रहे हैं एम्ब्रोडिल एलएस ड्रॉप, जो 15 ml के पैक में आती है। ये अरिस्टो कंपनी के द्वारा बनाया गया एक ड्रॉप है। इसमें लीवोसल्बेटामोल है, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड वगैरह बहुत सारे कॉम्बिनेशन मिल करके बना है। तो कृपया एक बार इन सभी ड्रॉप में से कोई एक ड्रॉप को यूज करके देख सकते हैं। ये जितने भी दवा बता रहा हूँ, इसमें जितने भी ड्रॉप्स है, कृपया इसके खिलाने की जो विधि है बच्चे की उम्र और उसके वजन पे डिपेंड करता है। तो कृपया अगर कोई दिक्कत हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी पूरी सहायता करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जितने भी ड्रॉप है सब ब्रांडेड कंपनी के द्वारा बनाया गया है। तो एक बार इसको आप ले करके यूज़ कीजिए। और इसके बाद ये देख रहे हैं अस्ताखाइन पी सिरप, जो मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाया गया है। ये भी एक पेडियाट्रिक यूज ओनली एक ड्रॉप है, जो खांसी में दी जाने वाली बहुत ही बेस्ट दवा है। इसका भी रिस्पॉन्स जो है बहुत ही बेस्ट देखने को मिलता है। अब बड़े बड़े हॉस्पिटल में भी जाएंगे तो डॉक्टर इसको प्रोवाइड कर, क्योंकि इसका रिस्पॉन्स बहुत ही बेस्ट मिलता है। ये भी 15 ml के पैक में आती है। इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और टर्बुटालिन मिला हुआ है। तो इसको लेकर के आप यूज़ करें। इसके बाद आप देख रहे हैं ये अस्ताकाइंड एलएस सिरप, ये मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इसमें लीवोसल्बेटामोल और एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड मिला हुआ है। ये जो ड्रॉप है आपको हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। इसकी MRP की बात करो तो ये 50 रुपये इसका MRP है, जो आपको हर जगह पे मिल जाएगी। तो हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दें।